हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम करेंगे एयर ह्यूमिडिफायर का अनबॉक्सिंग, जो कि ये हमने परचेस किया है अमेज़न से। लेट्स ओपन द बॉक्स। इसमें से हमें मिला यूएसबी केबल, कुछ डॉक्यूमेंट्स और ये प्रोडक्ट। इसके अंदर जो छोटे से स्टोन और ट्री आते हैं और उसकी डिज़ाइन को बहुत ही अच्छा लुक देते हैं। ये पॉइंट पर हमें यूएसबी केबल कनेक्ट करना होता है। बाद में हमें इसमें ऐड करेंगे 400 ml नॉर्मल वाटर और 3-4 ड्रॉप एसेंशियल ऑयल के। अब हम इसमें यूएसबी केबल कनेक्ट करते हैं और स्विच ऑन करते हैं। जैसे ही हमने स्विच ऑन किया, आप देख सकते हो स्टीम जैसा स्प्रे होने लगा, जो बहुत ही खुशबूदार है। ऑफिस और घर पे रूम फ्रेशनर के तौर पर यूज़ कर सकते हो। आप इसे डेकोरेशन में भी रख सकते हो। ये घर के अंदर का डर्ट और बैक्टीरिया को रिमूव करता है। इसका यूज़ आप नाइट लैम्प के तौर पर भी कर सकते हो। आप जब मेडिटेशन करते हो तब भी इसका यूज़ कर सकते हो। आप इसे घर, ऑफिस और कार में इजीली यूज़ कर सकते हो। इसके बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड करता हूँ, आपको इसका यूज़ करना चाहिए। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट कीजिए आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।